अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों, कैसे हो। मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ टेक्नो का न्यू मॉडल स्पार्क 4। प्राइस टोटली 16,000 रुपये में। ठीक है, मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूँ, चेक करते हैं कैसे मोबाइल लगता है। पर्पल कलर में 12+1 मंथ वारंटी, एक अदद सिलिकॉन, सॉफ्ट में यूएसबी केबल, हैंड फ्री, टेक्नो का चार्जर, इसकी पिन। दो सिम, एक कार्ड, बैक साइड पे 3 कैमरे, फिंगरप्रिंट, बैक साइड पे हैंड फ्री पोर्ट, माइक पोर्ट, चार्जिंग, स्पीकर। जा स्टार्ट करते हैं इसे। ये हमारा टेक्नो मोबाइल स्टार्ट हो रहा है। खड़ जा, वीडियो पास आई और स्टार्ट ऑल हुआ है। हाँ जी, 16,000। देखिए जी, हमारा मोबाइल ऑन हो चुका है। कंटिन्यू करते हैं, नेक्स्ट करते हैं। तब तक मैं मोबाइल की सेटिंग कर लूँ। Not now, anyway. More. Accept. चूज कंट्री पाकिस्तान। मोबाइल रेडी हो चुका है। इसकी खूबी, इसकी 3 GB रैम है, 32 GB इंटरनल मेमोरी है, फिंगरप्रिंट है, फेस लॉक है, इसे OTG भी सपोर्ट है, पर्पल कलर में। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।